है क्या फसाना है, कौन अपना है क्या बेगाना है, क्या। अरे श्याम, तू आज भी कटिंग चाय पी रहा है? भाई मेरे जॉब में तो कटिंग चाय ही आती है। कोई और जॉब है तो बता दे यार। भाई तुझे नौकरी चाहिए तो जॉब है ऐप पर ढूंढना। जॉब है? जॉब है ऐप पर फ्री में ढूंढिए लाखों जॉब ऑप्शंस में से अपनी मनपसंद नौकरी। हकीकत है क्या फसाना है, ये जमाने में किसने जाना है, ये जमाने में किसने जाना है। तू नजर में है किसी और की, तुझे देखता कोई और है। तू नजर में है किसी और की, तुझे देखता कोई और है। तू पसंद है किसी और की, तुझे मांगता कोई और है। तू प्यार है किसी और का, तुझे चाहता कोई और है। प्यार में अक्सर ऐसा होता है, कोई हंसता है कोई रोता है। प्यार में अक्सर ऐसा होता है, कोई हंसता है कोई रोता है। कोई पाता है कोई खोता है, कोई पाता है कोई खोता है। तू जान है किसी और की, तुझे जानता कोई और है। तू जान है किसी और की, तुझे जानता कोई और है। तू पसंद है किसी और की, तुझे मांगता कोई और है। तू प्यार है किसी और का, तुझे चाहता कोई और है। सोचती हूँ मैं चुप रहूँ कैसे, दर्द दिल का ये मैं सहूँ कैसे। सोचती हूँ मैं चुप रहूँ मैं तुम्हें चैलेंज देती हूँ, बस 5 मिनट के लिए इस ऐप को खोलकर देखो। यहाँ से तुम जितने चाहो मैं सहूँ कैसे।